सुप्रीम कोर्ट का बुलडोजर एक्शन पर बड़ा अपडेट। सुप्रीम कोर्ट ने असम सरकार को बुलडोजर कार्रवाई पर कुछ समय के लिए रोक लगा दी है। जस्टिस बी.आर. गवई और जस्टिस के.वी. विश्वनाथन की बेंच ने असम सरकार को 3 हफ्तों में जवाब देने को कहा है। ये फैसला उन 48 लोगों की तरफ से कोर्ट में की गई याचिका के बाद आया है, जिन्होंने बिना किसी पहले नोटिस के अपने घर टूटने का इल्जाम लगाया है। कोर्ट ने राज्य सरकार को अभी जो हालात हैं उसे वैसा ही बनाए रखने का आदेश दिया है। इस केस की अगली सुनवाई 3 हफ्तों में होगी। इस पूरे मामले ने बड़ा विवाद खड़ा कर दिया है, जिसमें पुलिस फायरिंग से कुछ लोगों के मरने की खबरें भी आ रही हैं। कोर्ट के इस दखल के बाद असम सरकार को अगले आदेश आने तक किसी भी तरह की कार्रवाई करने से रुकना होगा। ये मुद्दा अब पूरे देश में चर्चा का विषय बन गया है।